सर गाड़ियों में आके सब बैठे हैं लाइन से। पीछे तरफ ध्यान रखना बच्चे, तो बूट से कुछ आवाज नहीं निकाल ले। मैं तो ये समझ रही निकाल लो, देख लो बेटा जैसा तुम्हें सही लगे। चलता जा, अल्लाह का नाम लेके जहाँ रास्ता मिलता जाए बस चलते जाओ। कोई नहीं, आहिस्ता आहिस्ता चलते। लेफ्ट देखो जरा बेटी आगे से ना रास्ता मैंने ठीक जा रहे थे बिल्कुल। पहले लग रहा था, फिर दूसरे रास्ते। बस अब ये वाला रास्ता इतना मसला नहीं है, ये तो रास्ता ना, ये इतना मसला नहीं है। ये बताओ ना देखो डांस कर रहे हैं। वो ले ना ले, आप ले लो। इसकी छोटी सी गाड़ी है, कहीं से भी सामने गाड़ी है। ट्रैफिक पुलिस वाले भी कुछ नहीं कर सकते भाई, इतने रश में। बन गया भाई जरा सा अच्छा, वो लोग असल में खड़े हो जाते हैं ना।
राज के पीछे रह गया। वो तो आगे आ गया बस बोर्ड के बाद ही है। हिबा पीछे देखते रहो बेटा। पीछे आपकी चीजें पड़ी हैं। देखो शायद आधे घंटे में कैसा रश पड़ गया। सीधा रश इसलिए कह रहा था जल्दी उठो जल्दी उठो जल्दी उठो, इसलिए जल्दी जल्दी लगा। मुझे पता था ना यहाँ क्या मामला है। आराम से बता। आराम से यार, यहाँ स्पीडे मारने का तो कुछ तो पता नहीं है वैसे। कितना रश है बेटे, किसी को हाँ उसकी गाड़ी पर लग जाए। अल्लाह ना करे। मेरी साड़ी वाले में बूथ में बैठे हैं, बूथ में बैठे हैं। पता है सब कुछ। बूथ नहीं है। यही रश है भाई थोड़ा सा। यहाँ से कूद के चलो, कोई बात नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह बस क्लियर आ गई। देखा मुझे ये गाना मुझे पीछे डालेंगे खोलेंगे। देखो ना लेफ्ट राइट सब ब्लॉक होता जा रहा है। पूरा ब्लॉक हो जाएगा पूरा भी। तो हो जाएगा, यही तो बात तुम्हें कही थी, तुम्हें बुरी लग गई थी। सही है। एंजॉय करते थे। एक मिनट में कोई केस खींच ले जाए। काम दिखा देगा और मंदिर देगी।